आज हम बात करते हैं दुनिया के सबसे गहरे महासागर पैसिफिक ओशन के बारे में। इस महासागर की गहराई में हजारों टन की मात्रा में डायमंड, गोल्ड एंड पल्स मौजूद है। यहाँ की सबसे गहरी जगह का नाम है मरियाना ट्रेंच, जिसकी गहराई लगभग 11 किलोमीटर है। साथ ही यहाँ पे छोटे जीवों का मिलना नामुमकिन है। यहाँ की गहराई का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर आप माउंट एवरेस्ट को इस गहराई में उल्टा डुबो दें तो वो भी सिर्फ 8,849 मीटर तक ही पहुंचेगा। यहाँ पे सनलाइट का आना नामुमकिन है, इसीलिए यहाँ पे हमेशा अंधेरा रहता है। अगर कोई गोताखोर डाइविंग सूट पहनकर भी इस गहराई में जाए तो वह मारा जाएगा। प्लीज लाइक वीडियो, सब्सक्राइब चैनल। थैंक यू।